हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज आपके लिए पेश करता हूं यामाहा नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर है AX397। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, कई बार मैं ये इस टाइप का एम्पलीफायर, स्टीरियो एम्पलीफायर जो कि 4 चैनल में है, मैं आपके लिए पेश कर चुका हूँ। बहुत अच्छी कंडीशन होती है, बहुत बढ़िया आवाज़ इसमें होती है। और ये स्टीरियो एम्पलीफायर, जिसमें ये स्लाइडर देख सकते हैं, इसके अंदर बेस, ट्रेबल, बैलेंस, लाउडनेस और स्पीकर चैनल 1 एंड 2 इसके अंदर होता है सब इसमें। और हेडफोन आप यहाँ से चला सकते हैं। बाकी इसका इनपुट है ये, जिससे कि आप यहाँ देख सकते हैं ऑक्स, ये मिड, एमडी, वीडियो, टेप, सीडी, डीवीडी, टूनर और फ़ोनो, आप यहाँ से टर्न टेबल चला सकते हैं। तो चलिए चला कर दिखाता हूँ। मैंने सीडी पे लगाया हुआ है यूएसबी प्लेयर। ये पावर स्टैंड बाई ऑन ऑफ के लिए है, मेन पावर ऑन ऑफ है ये स्टैंड बाई ऑन ऑफ है, ये इनपुट है, ये इसका मेन वॉल्यूम है। ये टेप मॉनिटर के लिए है, ये सीडी डीवीडी डायरेक्ट एम के लिए है, ये डायरेक्ट एम के लिए। ये लाउडनेस के लिए है कंट्रोलर, ये बैलेंस के लिए, ट्रेबल की है, बेस के लिए। चैनल 1 यहाँ से चला सकते हैं, चैनल बी यहाँ से चला सकते हैं, और 4 स्पीकर दोनों एक साथ भी चला सकते हैं, चारों स्पीकर आप इससे। तो बहुत अच्छी कंडीशन में है, फुल वर्किंग है। चलिए मैं चला कर दिखा देता हूँ। दिखा देता हूँ, ये इसका बैलेंस है। ये ट्रेबल के लिए, इतनी प्यारी हो सामने हम काबू में, ये बेस के लिए, ये चैनल 1, ये चैनल भी। और मैंने आज चारों स्पीकर चलाकर आपको दिखा रहा हूँ, और आप दोनों इसमें प्रेस करेंगे तो चारों स्पीकर एक साथ बोलेंगे, देख सकते हैं। ये लाउडनेस के लिए वॉल्यूम है, देख सकते हैं। लाउडनेस के लिए कंट्रोलर दिया हुआ है कंपनी ने, जिससे आप इसको अप डाउन करेंगे तो इसमें आवाज़ और म्यूज़िक की कंडीशन बहुत अच्छी निकलती है। आवाज़ कम करनी हो या म्यूज़िक ज़्यादा करना हो तो आप यहाँ से लाउडनेस से इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। देख सकते हैं, दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं, ये डायरेक्ट सीडी डीवीडी डायरेक्ट एम। आप यहाँ से पीछे ये इसमें आरसी सॉकेट में सीडी डीवीडी और डायरेक्ट ऑप्शन में भी ऑक्स ले सकते हैं यहाँ से। ये टेप मॉनिटर के लिए होता है। जाने तुमने क्या क्या सोचा आगे आगे, हम तो अब डरने लगे। अरे सोचा है ये कि रात और दिन। बहुत शानदार आवाज़ है दोस्तों इसकी। और चलिए मैं इसकी बैक साइड और कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, ये इसकी बैक साइड है। ये 3 एसी आउटलेट भी दिए हुए हैं इसमें, जिसमें आप 3 कोई प्रोडक्ट लगाकर चला सकते हैं। ये इसका वोल्टेज सिलेक्टर्स है, जो कि आपको यहीं रहने देना है 220 पे। और ये इसके स्पीकर्स एडजस्टमेंट के लिए है, ये 4 ओम्स और 8 ओम्स यहाँ से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी ये एस चैनल में मैंने 2 स्पीकर लगाए थे, आप देख सकते हैं। ये बी चैनल में 2 स्पीकर। और इस तरीके से आप इसको स्क्रू को ओपन कर इसको क्लोज़ कर सकते हैं। बहुत आसानी है इसके कनेक्शन करने की। ये देख सकते हैं, बहुत अच्छे सॉकेट आते हैं ये स्पीकर सॉकेट इस तरीके से। बाकी यहाँ देख सकते हैं इनपुट में ऑक्स,
टेप मॉनिटर के लिए, प्ले एंड रिकॉर्डिंग के लिए यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसको। और टेप मॉनिटर 1 और 2 दो दिए हुए हैं इसमें। ये ट्यूनर के लिए, ये CD DVD के लिए। यहाँ से आप टर्न टेबल चला सकते हैं, ग्राउंड यहाँ से ले सकते हैं टर्न टेबल की। अब दिखा देता हूँ आपको डिटेल। यामा मॉडल नंबर AX397, यामा कॉरपोरेशन, मेड इन मलेशिया का प्रोडक्ट है। तो चलिए इसका प्राइस और इसके वाट और वेट वगैरह बता देता हूँ। तो दोस्तों चलिए अब मैं जानकारी देता हूँ इसके वाट और वेट की। इसके वाट हैं 60 वाट पर चैनल, 4 चैनल में है ये। 240 वाट का एम्प है और 8 kg के आसपास इसका वेट है। बहुत अच्छी कंडीशन में फुल वर्किंग मेरे पास आया है। तो ये जिस भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, तो मैं इसको बहुत रिजनेबल पे आपके लिए लेकर आया हूँ। केवल 12,500 ओनली, 12,500 रुपये का ये आपको मिलता है। आप इसको लेने के लिए मिल सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।